हेलो गाइस, मैं आपका हितांश ये नई वीडियो के साथ आया हूँ। और आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ ए ई एन ए एन। उसके बाद हम वर्ड्स पढ़ेंगे। सी ए एन खा एन कैन नहीं एफ ए एन एन फैन मा एन मैन। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे। ए पी एफ ए पी एक्स। अब हम वर्ड्स पढ़ेंगे। सी ए पी खा कैप ला ए पा ला एक लैक एम ए पी एम एक्स एम ए पी मैक। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे। ए टी एट बी ए टी बैट। सी ए टी कैट। एफ ए टी फैट फैन। एस ए टी हैट। एम ए टी मैट। वी ए टी वैक। थैंक यू। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय।